दोस्तों मेरे चैनल प्रहास व्लॉग्स को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको मेरी अपलोडेड वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. तो दोस्तों कैसे आप सब। तो आज का ये वीडियो मैं MI A2 पे बनाने वाला हूँ, जो कि अभी काफ़ी चर्चे में है क्योंकि MI A1 जो था इसका पहला वर्जन वो कैमरा और परफॉर्मेंस के डिपार्टमेंट में बहुत ही अच्छा माना गया था। तो चलिए देखते हैं कि MI A2 क्या गुल खिलाता है। तो यहाँ पे बॉक्स के पीछे जो प्राइस लिखा है वो है 17,499, लेकिन ये आपको अमेज़ॉन में मिल जाएगी 16,999 में। तो ये फ़ोन मेरे एक कलीग की है और उन्होंने जो है ये बॉक्स पहले ही अनबॉक्स की हुई है, लेकिन सारी कंटेंट जो है वो इनटेक है, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना दूं। तो यहाँ आप बैक साइड में कुछ डिटेल्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेगा डुअल रियर कैमरा, स्नैपड्रैगन 660 और एक बहुत ही अच्छी बात वो है एंड्रॉयड 1 का सपोर्ट, मतलब कि ये स्टॉक एंड्रॉयड पे रन करती है। और ये जो वेरिएंट मेरे हाथ में है वो है 4GB और 64GB वाला। और इसका मेन बॉक्स खोलने के बाद हमको ये छोटा सा बॉक्स मिलेगा और इसके अंदर शायद हमको मिलेगा प्रोटेक्टिव कवर। जी हाँ, ये सिलिकॉन का एक प्रोटेक्टिव कवर है। और यहाँ पे देखने को मिलेगा सिम इजेक्टर पिन, ये देखिए। और उसके बाद मिलेगा ये यूज़र गाइड वगैरह, थोड़ी सी डॉक्यूमेंटेशन। और उसके बाद हमको मिल जाता है Type-C टू हेडफोन जैक एडाप्टर, और इसको हम यूज़ करने वाले हैं हेडफोन लगाने के लिए, क्योंकि इस फ़ोन में जो है 3.5mm वाला हेडफोन जैक नहीं मिलेगा। अब हम देखते हैं पावर एडाप्टर को और इसकी मार्किंग्स को। तो इसकी मार्किंग्स है, ये है 10 वाट वाला चार्जर, लेकिन ये फास्ट चार्जर नहीं है। लेकिन Xiaomi ने इसके साथ प्रोवाइड किया है एक USB Type-C केबल, जो कि एक अच्छी बात है क्योंकि ये सपोर्ट करता है क्विक चार्ज 4 को। तो ये फास्ट चार्जर ना होने के बाद भी चार्जिंग जो है वो काफ़ी फास्ट कर देगी। और अब हम देखते हैं फ़ोन को, और फ़ोन देखने में सुंदर है। हालांकि ये नॉच वाला फ़ोन नहीं है, जबकि आजकल ये तो ट्रेंड है, एक नॉच वाला फ़ोन का ट्रेंड चल रहा है अभी, लेकिन ये फ़ोन जो है वो नॉच के साथ नहीं आती। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको देखने को मिल जाएगी USB Type-C पोर्ट और माइक और स्पीकर्स। हालांकि यहाँ पे 3.5mm वाला ऑडियो जैक नहीं दिया है Xiaomi ने इस बार, लेकिन ये एक अच्छी बात नहीं है। और इस साइड में आपको देखने को मिलेगी वॉल्यूम रॉकर्स और पावर ऑन ऑफ बटन, और लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिल जाएगी सिम इजेक्टर ट्रे। और यहाँ पे ये फ़ोन सपोर्ट करता है डुअल 4G वोल्टी। और ऊपर की तरफ दिया गया है इंफ्रारेड सेंसर और माइक एक्टिव नॉइज कैंसलेशन के लिए। और पीछे की तरफ आपको देखने को मिलेगी फिंगरप्रिंट सेंसर, MI की ब्रांडिंग, साथ में एंड्रॉयड 1 की ब्रांडिंग, और ये डुअल रियर कैमरा विद LED फ्लैश। यहाँ पे जो कैमरे मिलते हैं वो एक है 12 मेगापिक्सल का और दूसरा है 20 मेगापिक्सल का, और दोनों का अपर्चर है f1.75 का। इस फ़ोन की एक अच्छी बात यह है कि ये बेस्ड है एंड्रॉयड 1 यानी कि स्टॉक एंड्रॉयड के ऊपर, और साथ में प्रोवाइड किया गया है स्नैपड्रैगन का 660 प्रोसेसर, जिससे आप मल्टीटास्किंग और जनरल गेमिंग बड़ी ही अच्छी तरह से कर पाएंगे। यहाँ पे PUBG जैसा गेम आप मीडियम ग्राफिक्स में बहुत अच्छी तरह से विदाउट फ्रेम ड्रॉप्स या लैग के आप खेल पाएंगे। हालांकि ज़्यादा देर हेवी गेमिंग करने पर यह फ़ोन थोड़ी हीटअप होती है, लेकिन एक ऑक्टा-कोर प्रोसेसर वाले फ़ोन के लिए ये एक नॉर्मल बात है। तो अब अगर हम बात करें इसके डिस्प्ले की, तो यहाँ पे दिया गया है 5.99 इंच का IPS LCD डिस्प्ले, और साथ में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट, और एंड्रॉइड वर्जन दिया गया है ऑडियो 8.1, और बाकी सभी तरह के सेंसर जो है वो आपको मिल जाएंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ उसके रियर कैमरा के सैंपल्स। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि ये जो सेंसर लगे हैं यहाँ पे वो है सोनी के, तो जाहिर सी बात है कि कैमरा की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और रियर कैमरा का आप देखिए एक क्वालिटी कितनी अच्छी आ रही है। और इसकी फ्रंट कैमरा जो है वो आती है 20 मेगापिक्सल की f2.2 अपर्चर के साथ, और इसकी फ़ोटोग्राफ्स की क्वालिटी और डिटेलिंग्स काफ़ी अच्छी है। तो कैमरा के डिपार्टमेंट में ये फ़ोन बहुत ही अच्छी है। तो अगर हम बात करें इसकी प्रोज एंड कॉन्स की, तो इसकी प्रोज में आती है स्टॉक एंड्रॉयड का सपोर्ट, और इसकी कैमरा जो कि लो लाइटिंग कंडीशंस में भी बहुत अच्छी फ़ोटो खींचती है। और इसके साथ हमको मिलता है डुअल वोल्टी सिम सपोर्ट और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 जैसे कुछ अच्छे फीचर्स। और अगर हम बात करें इसकी कॉन्स की, तो यहाँ पे हमको 3.5mm का जैक नहीं मिलता, ये एक अच्छी बात नहीं है। दूसरी कॉन जो है वो है कि इसकी जो रियर कैमरा की सेटअप है वो थोड़ी बाहर की तरफ निकली हुई है, ये देखिए कुछ ज़्यादा ही बाहर की तरफ निकली हुई है। इससे क्या होता है कि फ़ोन स्टेबल आप नहीं रख सकते टेबल पे, तो हिलती रहती है। और
कैमरा के ऊपर स्क्रैचेस आने की चांसेस रहती है। और इसकी थर्ड कॉन जो है वो ये है कि यहाँ पे आप स्टोरेज को एक्सपांड नहीं कर सकते। जो इनबिल्ट स्टोरेज आपको मिलता है आपको उसी से काम चलाना पड़ता है। और साथ में यहाँ पे जो आपको बैटरी मिल रही है वो है 3010 mAh की, तो ये मेरे हिसाब से थोड़ी कम है। और यहाँ पे कुछ बेसिक फीचर्स नहीं मिलते, जैसे कि फेस अनलॉक का फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड नहीं किया गया है, जो कि आजकल काफ़ी सारी फ़ोन्स में आपको देखने को मिल जाती है। तो ये तो थे कुछ प्रोज एंड कॉन्स इस फ़ोन के बारे में। तो अगर आप एक ऐसा फ़ोन लेना चाहते हैं जहाँ आपको अच्छा कैमरा मिले, साथ में मिले Android One का सपोर्ट, और आप बिना 3.5 mm जैक या एक्सपेंडेबल स्टोरेज के चल सकते हैं, तो आप ये फ़ोन डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। और Android One का सपोर्ट होने की वजह से आपको सभी तरह की अपडेट जो है वो एकदम फटाफट मिल जाएगी। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो ये कमेंट में ज़रूर बताइए, और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।